तो आफी। रहमत मुझे नहीं बाबा अच्छा लगता था हमारा अपना अपना जेन है ना। हम कहते है, मैंने सारी दुनिया जा रही है वहां नहीं जाना कहते हैं कि बाबा मुझे नहीं अच्छा लगता था हालांकि सारा बगदाद इज्जत करता क्यों नहीं अच्छा लगता था कहते इसलिए कि बाबा ना सिर्फ फर्ज मस्जिद में पढ़ता था बाकी नमाज घर जाती तो मैं कहता था इतना वली या तो बाकी भी मस्जिद में पढ़े कहते एक दिन मैंने कहा जसूसी करनी है इसकी जो कि इस्लाम में मना कहते है कहते हजरत बिशराफी रमतल ने जुमे के फर्ज पढ़े फर्ज पढ़ के निकल गए दौड़ के फरमाते मैं पीछे हो गया मैंने कहा आज मैंने सुनते छोड़ दी है पर इसका पता करना है सुन्नत नफल बाद में पढ़ूंगा कहते हैं हजरत बिशराफी जल्दी से ना एक कबाब वाली दुकान पे गए वहां से कबाब खरीदे और मैंने कहा बूढ़े की उम्र देखो और इसके जायके देखो इस उम्र में भी कबाब खाएगा ओए होए मौलवी को रोटी ने सताया था इसलिए सुन्नत और नफल छोड़ आया कहते है कहते थोड़ा सा वो आगे बढ़े तो नान बाई की दुकान से ना नान खरीदे मैंने कहा देखो यार देखो इसके जायके गरम नान खाएगा बहुत सारे लोग बगदाद में रात की रोटी खाते पर ये गरम खाता है कहते हैं हजरत वो नान और कबाब लेके ना जंगल की तरफ मुड़े तो मेरे दिल में ख्याल आया यार बड़ा इस आदमी का अजीब जहन है ये अब सब्जे पे बैठ के यहां मौज करेगा खाए पिएगा और सुन्नत नफल छोड़ दी अला हजारों मुरीद है। कहते हजरत जंगल में दाखिल हुए थोड़ा सा सफर किया तो कच्ची आबादी आ गई कच्ची आबादी एक कच्चे मकान की टूटा हुआ दरवाजा बार से कुंडी लगी बगदाद के नंगे पांव चलने वाले हजारों मुरीदों के उस पीर ने कुंडी खोली अंदर गए एक फालत ज़्यादा बाबा जी बैठे तो कहते हज़रत बिशर आफी ने अपनी एक पगड़ी खोली और उस आदमी के मुंह से पानी निकल रहा था राल टपक रही थी कहते पहले अपनी पगड़ी से मुंह साफ किया फिर प्याले से पानी डाल के मुंह धोया फिर हजरत उसके टांगों पे कपड़ा डाल के रोटी का लुकमा तोड़ के उसके मुंह में डाल के गाने लगे बाबा नाराज ना होना जुमे वाले दिन मुझे देर हो जाती है अभी तो मैंने सुन्नत और नफल भी पढ़ने हैं नाराज़ ना होना मुझे देर हो जाती है कहते हैं वो बाबा रो पड़ा और कहने लगा बिशर यार चौदह साल हो गए तू रोज आता है साल ये एक सदी का किस्सा है दो चार बरस की बात नहीं चौदह साल से तू रोज आता है मैं पता नहीं कब तक लाश बने पड़ा रहूंगा तू कब तक आएगा बिशर बिशरे आफी ने बाबा के कहा बाबा फिक्र न कर आज के बाद ये जुमला ना कहना कि तू मेरे लिए बोझ है फरमाया लोग समझते हैं कि मैंने इबादत करके मकाम पाया है लोग समझते हैं मैं नवाफल ज्यादा पढ़ता हूँ दुनिया जानती है कि मेरी रात की तस्वीर ज्यादा मजबूत है पर मैं इनमें से कोई बात भी नहीं मैं तो तेरी नौकरी करता हूं तो अल्लाह ने मेरी इज्जतों में इजाफा फरमा दिया है सोच ही साफ नहीं नजरिया ही ठीक नहीं फिक्र ही ठीक नहीं इस्लाम नजरिए का मजहब है सोच का मुस्त इमाम महमद बिन न्बल की अधीज सुनेजरतिन मालिक फरमाते जब इंसान ने रोजा रखा होता है ना तो रूह वैसे ही पाक होती है उसकी मैंने ये सोचा कि कुछ बातें ऐसी की जाएं जिससे थोड़ी सी सोचें भी तब्दील हो कुछ सोचों का वजू सोचों का गुसल अफकारों नजरियात की भी बात हो हम समझते हैं कि शायद कसरत इबादत असल है इकबाल कहते हैं ये जिक्र नीम शबी ये मुराकबे ये सुरूर तेरी खुदी के अगर निगे नहीं तो फिर कुछ भी नहीं तेरी खुदी के अगर और फिर आम चीज नहीं कहा ये जिक्र नीम शबी सवेरे शहरी का जिक्र ये मुराकबा ये जो तू तो घंटों अल्लाह की याद में बैठा रहता ये सुरूर कहते बेकैफ इबादत नहीं सुरूर वाली ये जिक्र नीम शबी ये मुराकबे ये सुरूर तेरी खुदी के अगर निगेबान नहीं अगर तेरे नजरिए को नहीं बदल सके तेरी सोच नहीं बदल सके तेरा ईमान मजबूत नहीं कर सके तेरी खुदी की अगर निगे नहीं तो फिर फिर कुछ भी नहीं और खिरद ने कह भी दिया ला, इला इला ला तो क्या हासिल दिलो निगाह, दिलो निगाह, दिलो निगाह अगर मुसलमान नहीं तो फिर फिर कुछ भी नहीं दिलो निगाह इकबाल कहते हैं एक दिल का कलमा पढ़ दूसरा नजर का कलमा पढ़ इन पे पाबंदी लगा दिलो निगाह अगर मुसलमान नहीं तो फिर फिर तो कुछ भी नहीं कुछ भी नहीं अदरत मालिक कहते मैं हुजूर के पास बैठा था जरत अब्दुल्ला अमर भी बैठे थे कोई बात हो रही थी एक हुजरे में बैठे थे दरवाजे पर दस्तक हुई मुस्नद इमाम में हदीस है नबी सलाम ने फरमाया अंश दरवाजा खोलो दरवाजे पे वो बंदा है जिसको अल्लाह बगैर हिसाब किताब जन्नत फरमाएगा वो बंदा है दरवाजे पे हजरत अंश बिन माला कहते मैंने दरवाजा खोला तो बंदा देखा गरीब सा एक अंसारी से आबी और बंदा बड़ा सादा वजू ताजा करके आया है, तो पानी के कतरे दाढ़ी से बह रहे और चमड़े के जूते उसने लपेट के ना तो बगल में छुपाए हुए आके अता याद की हालत में बैठा हुजूर से दो चार बातें की चला गया हम उसका रंग देखते रहे और मुस्तफा का कर्म देखते रहे इसको हजूर ने जन्नती कहा है कहते है, अगले दिन उसी टाइम उसी वक्त हम हजूर के पास बैठे थे फिर दरवाजे पे दस्तक हुई हजूर ने फरमाया दरवाजा खोलो दरवाजे पे वो बंदा है जिसे अल्लाह बगैर हिसाब जन्नत अता इसेगा बगैर हिसाब कहते हैं दरवाजा खोला और जैसे ही मेरी नजर पड़ी बंदा भी वही है जो कल आया था और अंदाज भी वही है जो कल था उसी तरह पानी के कतरे उसी तरह जूते बगल में अस्सलाम वालेकुम कल हुजूर फुलाम बात की तफसी पूछनी मुझसे रह गई थी गलती होगी दोबारा आया हो उसने अपनी गुफ्तगु की चंद जुमलों में बात समेटी चला गया फरमाते इतफाक की बात के दिन तीसरा बंदे भी हम दोनों मैं और अब्दुल्ला बने अमर हजरत यान मालिक कहते हैं दोनों बैठे थे सेम टाइम सेम डे फिर दस्तक हुई हजूर ने फरमाया दरवाजा खोलो और मुस्कुराक ने फरमाया दरवाजे पे वो बंदा है जिसे अल्लाह बगैर हिसाब किताब जन्नत था फरमाएगा कहते हैं खिल उठे हमारे चेहरे बाहर गए दस्तक हुई थी दरवाज़ा खोला फरमाते मुझे यकीन था वही होगा जो दो दिन पहले आया था और मेरे यकीन के मुताबिक काम हुआ वही बंदा था जो कल भी था जो परसों भी था हालत और कैफियत और अंदाज भी वही था पानी के कतरे बह रहे और उस शख्स ने जूते बगल में दबाए हुए खिदमत में हाजिर हुआ बैठ गया बातचीत की चला गया हजरत मालक कहते हैं थोड़ी देर हुई तो हजूर भी तशरीफ ले गए हजरत अब्दुल्ला इबन अमर मुझे कहने लगे यार वैसे कितने इसके नसीब है कितने नसीब हैं कोई आया ले के चला गया कोई आया ले के चला गया। कोई आया ले के चला गया कोई उम्र भर भी ना पा सका मेरे मौला तुझसे गिला नहीं ये तो अपना अपना नसीब है ये तो अपना अपना और न किसी के हाल पे तंज कर न किसी के गम का मजाक उड़ा वो जिसे चाहे जैसे नवाज दे ये मिजाज लुफ रसूल है सल अल्लाह तहते हम लोग गुफ्तु करने लगे अब्दुल्ला बुबिन अमर मुझसे कहने लगे यार वैसे पता करना चाहिए ये कौन सा अमल करता है पता करना ऐसे हम नहीं पता करते कि ये बंदा बड़ा चमक गया पता करो कौन सा कारोबार करता है ज़रा इसकी जसूसी तो करो और बंदे भी बड़े समझदार हैं वो साइड बिजनेस नहीं बताते वो कहते हैं वो जो मेरा लहदा है वो नहीं बताना कहीं ये रहना शुरू कर ले हालांकि इंसान के पास जो खूबी जो अल्लाह ने उसे दौलत देनी होती है वो अपना अपना नसीब होता है वो घर में बैठे भी अल्लाह अता कर देते वो कहते हैं कि पता करो क्या अमल करता है तो हजरत इब्ने उमर कहते हैं मैं उसके पीछे हो गया उससे सलाम ली तो मैंने कहा मुझे दो तीन दिन के लिए मेहमान बना लोगे मान ना मान मैं तेरा मेहमान दो तीन दिन के लिए मेहमान बना लोगे तो कहते मुझसे कहने लगा घर में झगड़ा हो गया क्योंकि पड़ोस में तो तुम्हारा करीब ही तो तुम्हारा घर है मेरे मेहमान बनने को झगड़ा है तो मैंने कहा चलो ऐसे ही समझ लो पर मुझे मेहमान बना लो कहते मैं तीन दिन और तीन रातें उस शख्स के साथ रहा वो कितना सदका करता है मैं नोट करता रहा नमाज कितनी पढ़ता है उसका क्या मैं चाहता था कि वो अमल मुझे मिले इसकी बरकत से मुस्तफा ने इसे तीन मरतबा जन्नती फरमाया है ताकि वो कैफियात मुझे भी मिले अजरत अब्दुल्ला अमर कहते हैं कि मैंने कोई खास चीज नहीं देखी वो इशा पढ़ता तो फजर तक बिस्तर पे करवटे लेता और मैं अलहमद उठ के तजत भी पढ़ता नवाफल भी पढ़ता कहते हुए वे एक सपारा पढ़ता मैं तीन तीन पढ़ता फरमाते हैं उसने तीन दिनों में खजूर भी सदका नहीं दिए कि खजूर भी और मैंने बड़े बड़े गरीबों की मदद की मैं कहने लगा कि अमल तो मेरा ज्यादा है इससे फिर खूबी क्या है खास तवज्जो करना इस्लाम और दीन का जो फिक्री असास जो फिक्री असास हमें से ने दी हजरत अब्दुल्ला इन अमर कहते हैं मैंने तीसरे दिन उसे कहा भई अल्लाह तेरा भला करे तूने बड़ी खिदमत की मैंने जाना है मेरा कोई झगड़ा नहीं हुआ था मैं तो बस तेरा अमल देखने आया था कि तू अमल क्या करता है तो वो या भी कहते हैं मुझे कहने लगे यार तू मेरा अमल देखने आया था मुझे बता तो सही क्या तुने? और क्यों देखने आया मेरा अमल तुझे क्या जरूरत पड़ी मेरी जासूसी की तो कहते हैं मुझसे जब उसने सवाल किया तो मैंने उसको कहा भाई तू तीन दिन आया ना हम बैठे हुए थे कहा मैं आता रहा हूँ तीनों दिन नबी पाक ने फरमाया अल्लाह तुझे बगैर हिसाब किताब जन्नत अता फरमाएगा तो मैं चाहता था कि मैं जरा जासूसी करूं जरा देखूं खोज लगाऊं कौन सा ऐसा अमल है आप भी जरा ध्यान दीजिएगा कौन सा ऐसा अमल है हालांकि तू पढ़ता है और उठ के फजर पड़ता है मैं तो पढ़ता हूं तेरा सिपारा एक है मेरे तीन है कौन सा ऐसा अमल है जिसके सब तुझे जन्नत मिलेगी कहते हैं वो सियाबी कहने लगे यार कोई ऐसा अमल नहीं कोई शाय नहीं मैं इसकाबल ही नहीं मनानम मन के मन दानम जो मैं हूं मुझे पता है का फिर कोई बात तो होगी तेरी मेहरबानी बता दे मैंने तीन दिन तीन रातें मेहनत की है बता दे कहते वो कहने लगे अगर तुझे बताऊ ना तो फिर सुन मैं जब रात को सोता हूं तो अपने दिल पे नजर डालता हूं और सवेरे जब उठता हूं तो फिर अपने दिल पे नजर डालता हूं मोबाइल पे नहीं कुंजी पे नहीं चाबियां किधर है बटवे पे नहीं मैं रात को सोते हुए भी अपने दिल पे नजर डालता हूं सवेरे उठते हुए भी मैं सबसे पहले अपने दिल पे, दिल पे नजर डालता हूं फरमाते हैं, मेरे दिल में किसी का हसद नहीं है किसी के बारे में कोई कीना नहीं है कोई किसी के बारे में मैल नहीं मैं अल्लाह के हर बंदे के बारे में सोच नजरिया फिक्र अच्छी रखता हूं और फरमाया मैं तेरे बारे में भी अब्दुल्ला यही सोचता हूँ कि तू मुझसे ज्यादा नेक है अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त भी मेरा जेन ये है कि अंश बिन मालक मुझसे ज्यादा परहेजगार है इस वक्त भी मेरी सोच ये है कि महबूब के, के सबसे आबा में सबसे कमजोर मैं ही हूं नब्दी अब्दुल्लाबन अमर कहते हैं मैंने उसका हाथ चूमा मैंने कहा समझ आ गई है तेरा नजरिया तेरी सोच पक्की और सच्ची मुसलमान है तू दिल और रूह का मुसलमान है